जानू देखो, मैंने अपनी सबसे अच्छी दोस्त के साथ जो ड्रेस खरीदी है। हाँ भाई, कॉन्ट्रैक्ट 1 मिलियन का है। उसका पति एक बड़ा बॉस है। जानू देखो, हम दोनों की एक जैसी ड्रेस है। क्या ये सुंदर है? सुंदर है, लेकिन साइज थोड़ा बड़ा है। ओह, ये मेरी सबसे अच्छी बेस्टी है। हेलो, मेरा नाम खुशी है। हेलो, चलो चलते हैं। अरे मुस्कान, क्या मैं तुम्हारे बॉयफ्रेंड का स्नैपचैट जोड़ सकती हूँ? सॉरी, मेरा फोन डिस्चार्ज हो गया है। मैं तुम्हें बाद में कॉल करूंगी। अरे यार मुस्कान, मेरा फोन कपड़ों की दुकान पर भुलाई। क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो उसे लेने?